वालेकुम। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। ये देखिए पहले हमारी मुर्गियाँ, इनका शौक करें। अरे बच्चों हाँ, अब आगे कुछ कम हुआ है दोस्तों ये मारना। ये देखें मस्ती, ये देखें इसकी। आजा आ, इनको दाना और पानी डालता हूँ अभी। पहले फीड डाली थी इन्हें, कल रात में अफ्तारी के बाद मैंने इनको डाला था। चावल बचे थे, चावल डाले थे। अब इन्हें फिर दोबारा क्या नाम है पकौड़े वगैरह बचे हुए कल के, वो डालते उन्हें अब। ये देखें ये शॉपर में बचे हुए कल के, मैंने चलो ये चूरा चूरा करके ना इनको डाल देते। इसमें अंडा भी है, चलो खा लेंगे, ज़ाया नहीं जाएगा ये। पानी भी ख़त्म हो रहा था इनका, पानी भी चेंज करता हूँ मैं। ये इससे भागता डंडे से, वरना ये मारता बहुत है ये। ये वाइपर अंदर करूँगा, ऊपर जब जाएंगे चढ़ जाएंगे सारे, तब मैं डालूँगा इन्हें। पहले पानी डालूँगा फिर इन्हें दाना डालूँगा। ये शोर बड़ा करता है, बहुत करता है। आप सब दोस्तों को मेरी तरफ से ईद उल मुबारक। जुबान फिसली मेरी। चलो चलो ऊपर चले। ये देखें कुक हो जाएगा। ये बहुत तेज हो गया माशाल्लाह से। देखें ये अंडे खाएंगी। वेस्ट होने से बेहतर है मैंने चलो इन्हें डाल ही दूँ। ये वाइपर रखता हूँ साइड पे, देखिएगा अब आएगा मारेगा। आजा इस साइड पे जाऊँगा फिर आएगा मारने। आए ये देखो, ये देखो बहुत वैशी हो गए, बहुत मारने लग गया। इधर हमारी एलोवेरा, ये देखें इसमें मट्टी रखी हुई है। इसमें मट्टी डाल के ना और साइडों पे क्यारी और बना के उसमें कोई सब्ज़ी वगैरह लगाऊंगा। कुछ इधर गमले भी खाली पड़े हैं हमारे पास। ये भी एक बॉक्स है, ये भी खाली पड़ा है, इसको भी किसी ने भरूंगा, मट्टी वगैरह डालूंगा इसमें भी। देखिए ये इसके काम देखें। और ये देखें आज फिर मुर्गी ने अंडा दिया है। अब आगे अंडे तोड़ना ख़त्म कर दिए इन्होंने, छोड़ दिए, वरना ही अंडे बहुत तोड़ते थे। चलते हैं अब नीचे, तेलिया भाई जिसका शौक करवाता हूँ। इधर जंगली कबूतर है, ये देखा कुछ बैठे हुए हैं, इन्होंने भी अंडे बच्चे वगैरह निकाले होंगे। ये देखें ऑस्ट्रेलिया पे जिसका शौक कर हमारे, ये बहुत बच्चों को मारने लग गए हैं। और है दूसरा बच्चा भी बाहर फेंका हुआ इन्होंने निकाल के। ये पड़ा हुआ देखें, ये देखें नीचे फेंका हुआ बच्चा बाहर निकाल के इन्होंने फिर। एक ये बैठा है सामने ग्रीन, एक ये वाइट बैठा है। ये बहुत बच्चों को मार मार के बाहर फेंकना शुरू कर दिया इन्होंने। तो इसी के सभी लोग करने करते हैं। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो को लाइक और कमेंट लाजमी कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।